फ्रेंड्स, आई एम सरयू। आज मैं इसका ये मेरे पापा ने नया लिया है। इसमें मेरे खिलौने हैं, मेरे पापा ने ली है। अब आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब किया करो। अब मैं इसको अनबॉक्स करती हूँ। कर दिया। अब इसके अंदर का खिलौना इस डब्बे में ही था। अब मैंने इसको निकाल लिया है। अब इसको ट्राई करती हूँ। पहले इसमें वाटर डाल वॉशिंग मशीन और सिलाई मशीन। इसमें मैंने पहले ही सेल डाल के रखे थे। वाह, कितने अच्छे खिलौने हैं। चलो इसको निकालते हैं। इसमें सेल डाल के ही रखे थे। शुरू। हाय, थैंक यू पापा, थैंक यू मम्मी। अब इसको मैं इसमें पानी डालती हूँ। लिया, इसमें डाली कपड़ा। ये कपड़े है मेरे भाई के, इसमें डाल देती हूँ। इसमें दबा दिया। ये गोल फिर रहा है। इतना गोल फिर रहा है। अब ये सेट हो गया। ये धुआं हो गया। इसका अंदर का पानी निकल जाता है। इस रेन पाइप पे है। किसी वॉशिंग मशीन है, इससे पानी निकल रहा है। मेरी मम्मी की वॉशिंग मशीन भी ऐसे ही काम करती है। कपड़े भी धोता है, बॉल भी धोता है। इससे शुरू करते हैं। इससे मेरे भाई के कपड़े रोज धोने वाली हूँ। देखो मैं प्रेस कर रही हूँ उस भाई के कपड़े। हो गया। अब वैक्यूम से मार। अब हटाना पड़ेगा। सब कचरा खींच लेता है। हो गया। झालं तर हो गए। बंद कर दिया। इसको सिलती हूँ। ये सिलाई मशीन। सिलाई मशीन हो गए। अब इसको प्रेस कर रही हूँ। प्रेस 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 प्रेस